डिजिटल महाराष्ट्र न्यूज चॅनलला लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करा आणि मिळवा आपल्या परिसरातील ताज्या घडामोडी आणि महत्त्वाच्या अपडेट्स Okay, so अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू जैसे आज 9 तारीख 9 फरवरी संडे का दिन हमारे गोसिया फ़ाउंडेशन की तरफ से औरतों के औरतों के लिए इस्तेमा का प्रोग्राम रखा गया था और यहाँ पे काफ़ी तादाद में हमारी माँ बह इधर पे आके प्रोग्राम में शिरकत फरमाए और काफ़ी दिन दुनिया दोनों तालीम हासिल किए और ये ही मतलब अच्छा मैसेज एक लोगों के लिए हमारे जो आलिमा साहब आए थे उन्होंने एक अच्छा मैसेज भी दिए हुए और इसके लिए मैं जितने हमारी माँ बहने इधर पे इज्तेम में शिरकत किए थे उनका हम लोग तह दिल से शुक्रिया अदा करते है असलामेकुम असलाकुम okay. आज हम गोसिया फाउंडेशन की तरफ से यहाँ पर एक औरतों के इस्तेमाल का प्रोग्राम किया गया था जिसमें हमारे अशोक नगर कमेटी जो गोसिया फाउंडेशन उनकी तरफ से टाउन हॉल में एक लड़कियों के औरतों के इज्तेमे का प्रोग्राम किया गया था जिसमें बाहर से आलिमा और बहुत लोग आई थी उनका यही मैसेज था कि आपको शांति बनाए रखे आपस में एकता हो लोगों में और सब मिलजुल कर रहे इस तरह जैसे और दीनी और दुनिया बहुत सी चीज सिखाई गई औरतों को जैसे कि कैसे माहौल में रहना है कैसे लोगों से करना हर चीज की तरीका एक बताया गया उन्हें दुनिया के बारे में दीन के बारे में हर चीज के बारे में औरतों के पर्दे के बारे में जो आजकल बहुत गलत हो रहा है उस के बारे में तो इस तरह से यहाँ पर टाउन हॉल में इस्तेमाल किया गया और यहाँ पर जितने लोग भी आए थे आज उन सब का हम तरीके से धन्यवाद करना चाहेंगे जिन्होंने भी किसी तरह से पार्टिसिपेट किया इसमें किसी तरह से मदद की किसी तरह से किसी ने मदद किया उन सब का हम धन्यवाद करना चाहते हैं और शुक्रिया आप लोगों का ऐसे हमारा हौसला बनाए रखिए आगे भी इस तरह के प्रोग्राम हम करते रहेंगे और चलते रहेगा इन